ऊपर वाले के मर्जी के बिना एक पत्ता हिल नहीं सकता। बिजली का बकाया बिल जमा करने का इससे अच्छा मौका मिल नहीं सकता। नींद आने से पहले इंसान सो नहीं सकता। जिसका बिल जमा है उसके घर में अंधेरा हो नहीं सकता। इंसान इस दुनिया में अकेला आया है, अकेला जाएगा। जो बिजली का बिल न जमा करेगा उसके घर में अंधेरा हो जाएगा। पैसा फर्क डाल देता है हर रिश्तों में। अब घरेलू बिल जमा करिए किस्तों में। वक्त से पहले मौत आ नहीं सकती। इस पावर हाउस की लाइट कभी जा नहीं सकती। और एक बात बिल्कुल साफ है, एक बात बिल्कुल साफ है, सरकार की तरफ से ब्याज माफ है। ब्याज का पैसा नहीं लगेगा। अब आप कहेंगे क्यों नहीं लगेगा? तो भाई नहीं लगेगा ईमानदारी से। हर इंसान के पास कोई ना कोई मजबूरी है, लेकिन बत्ती जलाया है तो भाई बिल देना भी जरूरी है।